Yes, very good morning. I mean, good afternoon today, right? Yes, it's 12. So it's good afternoon, right? Okay, so we are back with the words and sentence. We had last class, we had seen OA and OW, right? Which makes O sound, correct? OA and OW, which makes O sound, we had seen. And we even saw like how to put like OA in the beginning and the middle, you will put OA. If you hear the sound O in the beginning or in the middle, you will put OA. If you hear the sound O in the last, you will put OW. Clear? Okay. Now let's go and, read the words. Read the sentence. Blending is important. All of you will blend and read. You will not read just because you know the word. Soak. The seeds. Seeds. Okay? Soak the seeds. Right? लोड ये ल पढ़ोगे तो ल ओड लड़ ऐसा आएगा ल ओड लोड द को ओल कोल इन द कोच कोच load the coal in the coach the seed ओस अभी ये मत बोलिए कि मिस OW तो लास्ट में आना चाहिए, मगर ये क्या है मैंने बताया हुआ, जब भी ऐसा आए तो जो ये ही रूट वर्ड है, GROW ही रूट वर्ड है, उसको हमने ग्रोस करके जब हम टेंस बदलते हैं तब हम अपना सब्जेक्ट के हिसाब से यहाँ पे एस और ES डालते हैं, वो हम टेंस में सीखेंगे। अगर हाल फिलहाल के लिए जान लीजिए यहाँ पे एस क्यों डाला हुआ है, क्योंकि ग्रो बन गया ग्रोस, मगर रूट वर्ड क्या है, ग्रो है। इन टू, टू इज अ साइड वर्ड, इन टू प्लांट, यस ओके। नेक्स्ट टाइम ऐसे एस वर्ड्स आएंगे तो फिर आपको बताना पड़ेगा मैम कि ये क्यों ऐसा आया है, क्योंकि यहाँ पे सब्जेक्ट के हिसाब से वर्ब को एस या ES डालते हैं हम। ऑल राइट, यस एवरीवन, वेरी गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून, यस। देयर इज अ साइड वर्ड इज पिल ओ पिल ओ ब बे बी है ये बिलो बिलो द bed bed, there is a pillow below the bed, okay। I had oat oat eel, यहाँ पे ई साउंड कर रहा है, देखिए हमने दो तरीके के ई पढ़े, तीन तरीके के ई ए के दो तरीके साउंड पढ़े और डब्ल्यू भी ई पढ़े थे हम लोग। and toast toast, I had oatmeal and toast, okay। ओ शो, यहाँ पे दो डायग्राफ्स हैं, ओ शो मी द at that bowl bowl, you will not say it as bowl, you will say it as bowl, give me a bowl of grapes, bowl bowl, show me that bowl, we must गो भी साइट वर्ड पकड़ लीजिए, नहीं तो ग ओ भी, जहां पे अपना लॉन्ग साउंड बोल रहा है, गो ओ स्लो ऑन द रोड रोड, वी मस्ट गो स्लो ऑन द रोड, ओके। लास्ट सेंटेंस समझा रहे हैं, बोर्ड नहीं दिख रहा है आपको, भी दिखता होगा। There is a goat, goat in the
ओट बूट। तो आपने देखा होगा कोई कोई जगह पे ओ ए आ रहा है, कोई कोई जगह पे ओ डब्ल्यू आ रहा है, दोनों ही ओ साउंड ही है। कब कौन सा साउंड डालना है करके रूल भी आपको बता दिया है। क्लियर? So I hope you would have copied down the sentence by now. I'll wait for 1 minute. Please copy down the sentence and do blend and read like this. Underline the sight words. Put a triangle where there's a diagraph. Where there's single sound, just put a dot. Okay. Can I rub the board? Yes. Can we learn new sounds today? So probably by this another 2 classes, I will be completing the wall team, and then we will proceed to the rules and we'll learn something more, apart from phonics. Yes, very good. I'll rub the board now. Okay. कॉपी कर लिया ना आपने? इसमें आप खुद अपना सेंटेंस लिख सकते हो। यस, right. So let's learn now what is now. You saw OW making O sound, right? Now you will see like how we make ow sound. Now we are going to see ow sound. Sorry, board. यहाँ हम लोग अभी आउ साउंड देखने वाले हैं, ठीक है ना? तो अभी तक हमने ओ का वर्ड्स देखा था जो कि ओ डब्ल्यू था और ओ ए था, जो ओ हिंदी में हम ओ बोलते हैं, करेक्ट? अभी हम आउ देखने वाले हैं। आउ में भी दो तरीके के आउ होते हैं, एक तो ओ डब्ल्यू होता है, एक तो ओ डब्ल्यू होता है, ये सेम वाला। ओ डब्ल्यू कभी कभी ओ करता है, कभी कभी आउ करता है। ओके, तो हम लोग अभी देखेंगे ये ओ यू और ओ डब्ल्यू के जो वर्ड्स हैं। क्लियर? शैल वी सी मोर वर्ड्स ऑन इट? अभी ये जो एक्शन है, इसका ये एक्शन जो है, आप है ना आउ, जैसे कुछ लग गया हाथ में, कुछ लग गया तो आउच, आउच ऐसे हाथ को ऐसे ऊपर नीचे करोगे जैसे आपको कुछ लग गई हो। आउच, आउच पहला वर्ड क्या है? आउच। ओके, अभी ओ यू का वर्ड्स आप लिखिएगा चैट बॉक्स में, मैं वेट करती हूँ आपके लिए। ठीक है, आपको जितने वर्ड्स मालूम है देखिए, जैसे कि आउट, आउट, आउल, करेक्ट, आउल, आउ, आउ। ओके, राइट, 1 minute, right? So you have seen that how we have write more words. I'm seeing the chat box. पाउच, वेरी गुड। रीना जी ने लिखा है पाउच, ज्योति जी ने लिखा है आउल, पाउच, आउच, पाउच, पाउच। तो यहाँ पे क्या है? दो डायग्राफ है यहाँ पे, एक डायग्राफ और एक सिंगल साउंड है, पाउच, काउच, फिर लाउड, ल आउड, लाउड। ओके, यहाँ पर ल आउड लाउड, ये कभी कभी ये भी मोस्टली आपको लास्ट में आता है। एक्सेप्शंस हैं, थोड़े बहुत एक्सेप्शंस हैं दो जो आगे आते हैं, जैसे कि आउल में। बाकी मोस्टली आपको ये वाले वर्ड, जैसे ये डब्ल्यू ओ साउंड में लास्ट में आता था, वैसे ही ये आउ में भी ये लास्ट में ही आएगा, जैसे कि हाँ, वेरी गुड, ज्योति सोनी जी ने लिखा है हाउ, हाउ, हाउ है, काउ है, नाउ है ना? फिर और लिखेंगे हम यहाँ पर न, आउन, नाउन। लिखिए, बोर्ड दिख रहा है? नाउन नहीं दिख रहा है, ठीक है, हम यहाँ पर लिखेंगे नाउन। ओके,
Down. Very good. Down. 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 Out. Mouth. Okay. Yes. ज्योति सोनी जी ने डाउन लिखा है. Yes. Okay. What happened today? Other students are not writing. Yes, Manjari Jindal, what happened to you? You're not writing. सितारा जी हैं. श्वेता, एवरीवन स्टार्ट राइटिंग. बोल. बेटा बोल में ओ साउंड आ रहा है ना वर्षा राय जी की, वो तो हमने यहाँ पर देख लिया था. बोल यहाँ पर आएगा ना बेटा. ओ साउंड आ रहा है ना यहाँ पे. बाउल. इसीलिए मैंने बोला इसको आऊ आऊ करके नहीं बुलाना चाहिए. बाउल करके नहीं बुलाना चाहिए. ओके. काऊ ऑलरेडी लिखा हुआ बेटा. फिर दूसरा लिखिए. प आउंड. स आउंड. देखिए. ओके. क्राउन. करेक्ट. क्राउन. यस, श्वेता जी ने लिखा है क्राउन. मंजरी जिंदाल ने नाउ लिखा है, ऑलरेडी लिखा हुआ है यहाँ पे. तो आपको देखना है कि आप ओ डब्ल्यू ओ फ्लो क्या कर रहे हो या आउ कर रहे हो. ओके. आउच. आउट. पाउच. ओके. फाउंड. प्राउड लिखा है. संजू कुमारी जी ने लिखा है प्राउड. वेरी गुड. फिर जिसने क्राउन लिखा है श्वेता जी ने, मैंने लिखा है नहीं लिखा है क्राउन, यहाँ पे लिखा है बेटा. क्राउड लिखा है श्वेता जी ने. क्राउ आउड. तो यहाँ पे आउड. क्राउड. ओके. लाइक दिस यू हैव टू नो हाउ आउ साउंड विल कम. आउ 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 करके जब भी आए तो आपको ओ डब्ल्यू और ओ यू का इस्तेमाल करना है. ओके. और कुछ आपको डाउट है? यस. So ow has two sounds. One is, I mean, OW has two sounds. One is ow, O, and one is ow. Correct? That much you have to know where to write. वो ट्रायल एंड एरर मेथड से आपको कभी ओ पढ़ना है. अभी मान लीजिए यहाँ पे आपने ओ पढ़ा. ह ओ हो आ रहा है. तो हो तो कोई वर्ड नहीं है, तो इसको आओ करके पढ़ के देखना है. ह आओ हाउ. हाँ आ रहा है. So this is all trial and error method. How you will read when OW will come. Sometimes you will read it as O, sometimes you will read it as OW. Okay? यहाँ पे देखिए. ग आउन. गाउन. ग आउन. गाउन. डाउन ऑलरेडी लिखा है. राइट. नाउ हाउ बाउ ऑलरेडी लिखा है बेटा. Yes. Now I'll rub the board and write more words. Yes. Shall I write it here? Ab. Out. Ab. Out. About. ग्राउंड करके लिखा है. ग्राउंड. ग्राउंड. श्वेता जी ने लिखा है ग्राउंड. अनिता पाल ने लिखा है ग्राउंड. मनोरमा माउंड को आपको यू आना चाहिए बेटा. स्पेलिंग माउंड. सराउंड. देखे श्वेता जी स्पेलिंग रॉन्ग है. स अम्बला. स आपने क्या लिखा है? स सरा. सर ये लिखा आओ. लिखा आओ. सर आउंड. सराउंड ऐसे लिखा है. सराउंड. राउंड. राउंड का स्पेलिंग में सर लिखो. अम्ब्रेला आ रहा है. एर नहीं आ रहा है. नहीं है. आ है. आ. सराउंड. बहुत स्मॉल डिफरेंस है आ और ए में. तो आपको प्रोनाउंसिएशन करेक्ट करने के लिए फोनिक्स सीखते हैं हम. ये सर है. ये आ है. ये आ. ये आ सराउंड. ओके. ये वाला स्पेलिंग आएगा. फाउंड ऑलरेडी लिखा है बेटा श्वेता जी. ओके. तो ये गलत होगा. ये ही सही है. सराउंड. ओके. वेरी गुड. Then what else do you want to write? Surround. Then we can write like this. See, cloud, cloud, cloud. Okay.
अभी मैं आपको बोलती हूँ, आप लिखिए, स्पेलिंग देखो, पर साउंड करके लिखना। माउथ, कितने साउंड है माउथ में? म, आउथ, तीन साउंड आ रहे हैं। तो क्या क्या लिखोगे आप? म लिखोगे, आउ लिखोगे और त लिखोगे। क्या, कैसे लिखोगे? लिखिए चैट बॉक्स में माउथ का स्पेलिंग। म आउ त, माउथ, करेक्ट। ऐसे लिखोगे, म आउथ, माउथ, करेक्ट। मंजरी जिंदाल ने लिखा है हाउस, लिखा है, वेरी गुड। So you saw how to write this mouth. Now I'll write one more. I'll write it here. Sh, out, shout, sh, माउथ। देखे ज्योति सोनी जी, आपने यहाँ पे ए लिखा है, हम ओ डब्ल्यू का साउंड पढ़ रहे हैं बेटा यहाँ पे। तो आओ, माउथ, माउथ। ओके, साउथ, वेरी गुड, साउथ। मगर साउथ में सब लोग ए यू क्यों लिख रहे हो बेटा? साउथ ऐसा लिखना चाहिए ना, आउट, साउथ। आओ ये वाला आएगा ना बेटा। अगर आपका टाइपिंग मिस्टेक है तो नो प्रॉब्लम, अगर नहीं तो ये गलत है। साउथ आपने जो लिखा है, स आत, आत लिखा है, सात लिखा है। ओके, माउंट लिखा है, तो यहाँ पर लिख रही हूँ माउंट। ज्योति सोनी ने लिखा है माउंट, माउंट द बोर्ड, माउंट द टेबल, माउंट। ओके, माउंट, मैंने बोला था माउथ, माउथ। तो साउथ यहाँ पे लिखा है, देखिए मैंने साउथ यहाँ पे लिखती हूँ, नहीं तो साउथ आपको समझने के लिए। ओके, साउथ। यस, हैव यू कॉपी इट डाउन? यस, सो वी शैल, लाउड ऑलरेडी लिखा हुआ बेटा। तो मैं अभी ये वाले वर्ड्स थोड़े बहुत और लिखती हूँ, यहाँ मैं बोर्ड रब करती हूँ। ओके, लिखिए ख, ये पढ़िए, क्या है पढ़िए, ये क्या है पढ़िए? ख, ल, आउन, क्लाउन, क्लाउन। यस, वेरी गुड। अनीता देवी सेज काउंट, वेरी गुड। काउंट यहाँ लिख रही हूँ, क आउंट, काउंट। ओके, काउंट, काउंट, वेरी गुड। मंजरी जिंदा, लाउड ऑलरेडी लिख चुके हैं हम। अभी मैं एक वर्ड बोलती हूँ, आप लोग लिखिए, कौन सा आउ लिखोगे मैं देखती हूँ। ब्राउन, ब्राउन, ब्राउन लिखिए, ब्राउन लिखिए, ब्राउन। चैट बॉक्स में ब, र, कितना साउंड है? दो कॉन्सोनेंट ब्लेंड है, ब, र, ब्र, आउ, न। वेरी गुड, ज्योति सोनी जी ने लिख दिया, ब, र, ब्र, आउन, ब, एक कॉन्सोनेंट ब्लेंड है, आउन, ब्राउन। ओके, ब्राउन। क्राउन ऑलरेडी हम लिख चुके हैं, क्लाउन लिखे हैं हम। ओके, अभी ये देखिए, ये पढ़ के देखिए, ट, आउन, टाउन, करेक्ट, टाउन, टाउन। एनी मोर वर्ड्स? क्राउड लिखा है, ज्योति सोनी जी ने लिखा है क्राउड, वेरी गुड। काउंट लिखा है अनीता देवी ने, गुड। टच, अ, अ, आउच इधर है, अ टच, अ, टच, अ, यहाँ पे अ कर रहा है, वो मैं बाद में रूल्स में सिखाऊंगी आपको। टाउच नहीं पढ़ते हैं इसको हम, टच पढ़ते हैं। ओके, यहाँ पे काउच पढ़ लिया, क आउ पढ़ रहे हैं, यहाँ पे ट, अ, अ, पढ़ रहे हैं हम। ये आपको मैं बाद में रूल्स में समझाऊंगी आपको, ये यहाँ पर नहीं आएगा अनीता देवी जी। टाउच नहीं पढ़ते हैं इसको हम। ओके, सो या, एनी डाउट्स? एनी डाउट सो फार? नो डाउट्स? Okay, so these are the words which we learned, which makes O sound, where O W and O U makes OU sound. Okay, चलिए, अब मैं बोर्ड रब करती हूँ। ओके,
आपको मेनली क्या देखना है कि एक रूल है, एक इम्पॉर्टेंट रूल क्या है, इंग्लिश के वर्ड्स जो हैं आप ट्राई करके देखिए। इंग्लिश के जो वर्ड्स हैं यू में, एक्सेप्ट ये यू वाला स्पेलिंग और दो, फिर पुराने जमाने में आपने पोएट्री में देखा होगा, शेक्सपियर ऐसे सब पोएट्रीज में देखा होगा, ये लैंग्वेज द ओ, ओ दाओ दाओ करके प्रोनाउंस करते हैं। यू और दो के अलावा इंग्लिश के वर्ड्स यू में कभी भी एंड नहीं होते हैं। क्या आपने ध्यान दिया है? यस। सोच के देखिए, यू में और कोई वर्ड आपको याद आ रहा है क्या? चलिए, याद आ रहा है? नहीं, नहीं आ रहा है। और एक मिनट टाइम दे रही हूँ, देखिए यू में और कोई वर्ड आ रहा है क्या? तो इंग्लिश वर्ड्स डू नॉट एंड विथ यू, दे डू नॉट एंड विथ आई, दे डू नॉट एंड विथ वी ऑल्सो। ओके, सो दीज आर द वर्ड्स यू विल से, और जे में भी खत्म नहीं होते हैं। इंग्लिश वर्ड्स जो है यू जे आई और वी में नहीं एंड होते हैं। ये एक रूल है, याद रख लीजिए। आप सेपरेटली रूल के लिए एक सेपरेट पेज रखिए, और मैं जब जब आपको रूल सिखा रही हूँ प्लीज राइट डाउन इन दैट, सो दैट आपको इजी रहेगा वो पेज निकाल के फटाफट पूरा फोनिक्स में ढूंढने के बदले रूल्स करके आप लिखे रख दीजिए। क्लियर? तो ये याद रख लीजिए, ये वर्ड ओ यू जो है यहाँ पर एंड में नहीं आएगा। आउ साउंड जब आउ साउंड जब आ रहा है एंड में नहीं आएगा, इतना तो आपको मालूम होना चाहिए कि यू में एंड नहीं होता है। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि इंग्लिश वर्ड्स डू नॉट एंड विद यू। ओके, ये क्लियर है? यस। बोर्ड रब करूं मैं? यस। नाउ लेट्स गो टू अ डिफरेंट साउंड। Any doubts in this particular OU, OW, OU, OA, OW? ये OW जो है इसके कॉम्बो में भी आता है और इसके कॉम्बो में भी आता है। ये होगा O, ये होगा आउ। Any doubts in this? Yes? No? यस, बहुत लोग लिख रहे हैं अभी तक वाउचर, वेरी गुड। ज्योति सोनी जी ने लिखा वाउचर, राउंड ऑलरेडी लिख चुके हैं, अनीता देवी अबाउट ऑलरेडी लिख चुके हैं। ओके, वेरी गुड। लो, हाँ लो, आई डोंट नो इफ आई रिटन और नॉट। ओके, सो वी हैव रिटन लॉट ऑफ वर्ड्स, राइट? सो राइट, लेट्स गो टू द नेक्स्ट। एनी डाउट्स इन दिस टाइप डी? अगर डाउट है तो डी टाइप कीजिए, अगर क्लियर है तो सी टाइप कीजिए, तो मैं नेक्स्ट पे जाऊं। यस, आई एम वेटिंग फॉर यू ऑल। If you want, if you can type in the chat box, I will proceed otherwise. Okay. Be clear. Anita देवी का आ गया, सब लोग बोल रहे हैं मंजरी जिंदाल clear. Okay. So it is little tricky, but it is better than by hearting the spelling entirely. You just have to by heart where OW will come, where OU will come. Okay, that's it. You have to by heart. You don't have to by heart the entire spelling. Clear? Okay. So now what we will learn is, we will learn today is NG sound. One more sound we'll learn, NG. NG will say करके सबको साउंड करेगा आपका करके. So please write NG words. Let me see how many of you are able to write. Come on, write. Yes. How many of you are writing? जैसे कि मैं एग्जांपल देती हूँ, हैंग, हैंग, हैंग,
हाँ आईएनजी बेटा वो अलग होता है, मैं भाई ये एनजी वर्ड्स बोल रही ये, वो उधर भी एनजी आ रहा है बेटा। ओके, डूइंग में सब, रिंग में, डूइंग में र इंग रिंग, र इ इंग रिंग, वेरी गुड। डूइंग में डू जो है साइट वर्ड है, उसके साथ में इ इंग ऐड हो रहा है। ओके, morning, Varsha Rai says morning, Jyoti Soni says doing, Shweta says ring, Jyoti Soni says evening, hing, sang, very good, Shweta ji says sang, meaning, Manjari Jindal says meaning, okay. तो ये आईएनजी वर्ड्स वो अलग है, और उसमें भी इंग आ रहा है। ये देखिए मीनिंग, जैसे यहाँ पे है देखिए म, यहाँ पे ई, मी न, इ इंग। देखिए इतना बड़ा वर्ड हमने ब्लेंड करके पढ़ लिया। म ई इन मीन, इ मीन इंग, मीन इंग। कैसे ब्लेंड कर रही हूँ ध्यान दीजिए, मीनिंग कैसे ब्लेंड कर रही हूँ। ओके, लॉन्ग बता रही है श्वेता जी। ओके, रॉन्ग में डब्ल्यू साइलेंट आएगा श्वेता जी, रॉन्ग में ए स्पेलिंग आएगा, आपका ये वाला गलत होगा। रॉन्ग, डब्ल्यू साइलेंट आएगा, वो रूल्स में कवर करेंगे हम बेटा। चेंज, लिखा है इसने, अनिता देवी ने, राइट। तो इंग का वर्ड्स देखिए और लिखिए, देखो मैं। ओके, सिंग, ये देखिए संग, ये सब भी आएगा, सिंग, सैंग, संग। ये V1 है, ये V2 है, ये V3 है। ये V1 V2 V3 हम लोग सीखेंगे, जो वर्ब 1 वर्ब 2 वर्ब 3 होता है, वो कौन सा टेंस में कब प्रयोग करने का करके, वो हम टेंस पढ़ने के टाइम में हम देखेंगे। सिंग सैंग संग, सब में ng आ रहा है। वेरी गुड, सॉन्ग बताया है वर्षा राय ने, हैंग ऑलरेडी लिखा हुआ है बेटा जी, गालंदी जी। ओके, और पिंग, पिंग मी, पिंग मी वंस योर होम, मुझे फोन करना आप, अब फोन घर जाके, ऐसे करके। ओके, तो ऐसे एनजी वर्ड्स को हम ऐसे करके लिखते हैं। डंग, काउ डंग, गोबर, काउ का जो डंग रहता है जो, तो काउ डंग, ग काउ, यहाँ पे अभी सीखे थे हमने काउ, क आउ काउ डंग, ड आ डंग, काउ डंग। ओके, बिंग, किंग, किंग लिखिए किंग, डंग। यस, सरिता देवी ने बताया किंग, श्वेता ने बताया यंग, वेरी गुड, यंग, यंग, लॉन्गिंग, लॉन्ग लिख लिया है तो इंग ट्राई कीजिए, लॉन्गिंग, वेरी गुड, अंजलि जिंदाल says longing. So like this you have to write the ing words. There are a lot of other ing words like lungs, here lungs, लंग्स, इंग, इंग, इंग नहीं बोलने का, इंग बोलने का। ये देखिए, ये पढ़िए, क इंग, क्लंग भी बोल सकते हैं। अभी मैं घर गई, मेरा बच्चा आके मुझे ऐसा हक कर लिया को, माय चाइल्ड जस्ट क्लिंग्ड ऑन टू मी, क्लिंग्ड माने ऐसे आके बाकी दिया या हग किया, जैसे मुझे जब बंदर कैसे आके चिपक जाता है वैसे, तो चप ऐसे कोई क्लिंग बोलते हैं। डोंट क्लिंग ऑन टू मी, लीव मी अलोन, ऐसे भी बता सकते हो सेंटेंस, क्लिंग, क्लंग। ओके, गैंग, यहाँ पे लिखो गैंग, रैंग, रिंग का पास्ट टेंस होता है रैंग। लंग ऑलरेडी दिखा है बेटा अनीता देवी जी, लंग्स करके मैंने लिखा था, ये देखिए, ये पढ़िए, इंग, ब्रिंग, यस ब्रिंग। ओके, ब्रिंग, आई थिंक आई हैव गिवन यू इनफ वर्ड्स। ओके, shall I rub the board? I'll write some more over here. ये पढ़िए,
पढ़िए क्या वर्ड है? स्व, स्व, सव ऐसे नहीं पढ़ने का, स्व, स्व, इंग, स्विंग, ओके, स्लिंग, स्विंग, स्विंग का पास्ट टेंस, आई मीन थर्ड फॉर्म जो है स्वंग, स्वंग, ओके, देन वी कैन राइट थ, इंग, थिंग, थ, इंग, थिंग, स्लैंग, स्लैंग, बहुत स्लैंग वो लैंग्वेज है उसकी, बहुत अच्छी गंदी लैंग्वेज को स्लैंग बोलते हैं। या तो फिर जो अभी हमारा ऑफिशियल वे में इंग्लिश बात करना अलग होता है, स्लैंग दोस्तों के बीच में बात करना अलग होता है, ओके, तो ये स्लैंग होता है। पिंग पोंग, पिंग पोंग, पिंग पोंग, टोंग, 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 वर्षा राय ने लिखा है ब्रेकिंग, हैंगिंग, ये आईएनजी में पक्का इंग आएगा, ओके। आईएनजी के वर्ड्स के अलावा आप क्या लिख रहे हो, ये सब देखो आईएनजी वर्ड्स नहीं है, ये भी आईएनजी वर्ड नहीं है, ये स्विंग करके वर्ड है। तो अपार्ट फ्रॉम आईएनजी वर्ड्स यू हैव टू राइट, ओके। सो कीप राइटिंग, कीप प्रैक्टिसिंग, we'll see next class, okay. Yes, tang, ding dong, very good. Shweta says ding dong, very good. Okay, so that's all for today. So keep practicing like this. Okay, write more words on ing. And today what did we do? We learned OU and OW and then NG. We learned three sounds. Okay, this makes O sound, but this makes इंग नहीं बोलने का जैसे आप कोई वेट उठाते हो तो कैसे आप ऐसे हाथ पकड़ के ऐसे वेट लिफ्टिंग करते हो ना, तो वही एक्शन है। मैं जब सामने आऊंगी वापस ये एक्शन रिवाइज करूंगी आपसे, ओके। दैट्स ऑल फॉर टुडे। जय विद्या शक्ति, जय भारत, जय हिंद, थैंक यू।